हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे टेक्जिन टेबलेट के बारे में। जो टेबलेट बनाया सन फार्मा कंपनी ने। इसका कंपोजिशन है लिवोसेट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। यहाँ इस टेबलेट कंटेन्स 10 मिलीग्राम ऑफ लिवोसेट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। यहाँ वन स्ट्रिप में 15 टेबलेट आता है। यूजेस के बारे में बताओ तो ये एक एंटी एलर्जी दवा है। और डोजेस के बारे में बताओ तो डेली एक करके लेना है। जनरली रात को लेना अच्छा है, लेकिन यूज़ करने से पहले आप लोग डॉक्टर का सलाह ले लीजिए। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।